पेड़ों की जड़ें जितनी हम सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा मजबूत और समझदार होती हैं। असल में एक पेड़ की जड़ें आसपास के दूसरे पेड़ों से जुड़ी होती हैं और मिलकर एक पूरा नेटवर्क बना लेती हैं। इस नेटवर्क के जरिए पेड़ आपस में एक दूसरे से बात कर सकते हैं। मतलब अगर किसी इलाके में कीड़े हमला कर दिए या कोई फंगल बीमारी फैल गई तो पेड़ ये जानकारी बाकी पेड़ों तक पहुंचा देते हैं। इतना ही नहीं, अगर किसी पेड़ को खाने पीने की कमी हो जाए तो आसपास के दूसरे पेड़ अपनी जड़ों के जरिए उसे न्यूट्रिएंट्स भेजते रहते हैं। मतलब जंगल में पेड़ अकेले नहीं जीते बल्कि एक दूसरे की मदद करके अपना पूरा सिस्टम बना लेते हैं।